नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। हदीस सेहत के इस सिलसिलेवार प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर नाज़िर हुसैन हाज़िर खिदमत है। हम इसमें रोज़ाना एक ऐसी हदीस मुबारका पेश करते हैं जिस पर अमल करने से फ़ौरी तौर से नताइज बरामद होते हैं। इससे मेरी मुराद ये है, कुछ अहादीस मुबारका ऐसी हैं जो हमें ईमानियात से मुतालिक हैं, नमाज से मुतालिक हैं। जब नमाज होगी तो तब उसका फ़ायदा होगा, और कभी ज़िक्र करेंगे तो उसका फ़ायदा होगा। और इसी तरह कुछ आखिरत से मुतालिक हैं, कुछ मौत से मुतालिक हैं। लेकिन ये कुछ अहादीस ऐसी हैं कि जैसे अभी आपने सुना, अभी अमल किया, या दिन भर में हम मुख्तलिफ़ काम अंजाम देते हैं, तो वो काम अगर हम हदीस मुबारका के मुताबिक कर लें तो तमाम फ़वाइद, यानी अजर व सवाब भी हासिल हुआ, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल का अजर भी मिल गया, और साइंसी फ़वाइद भी तमाम के तमाम हासिल हो गए। ऐसी अहादीस का इस सिलसिला हमने शुरू किया है। इससे पहले हमने हदीस सेहत में ये बताया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ आदात जो कि सुबह से शुरू होती हैं, मसलन सुबह सोकर उठे, फ़ौरी तौर से क्या अमल करना है। हर शख्स सुबह सोकर उठता है, कोई ना कोई अमल ज़रूर करता है, कुछ फ़ौरी तौर से उठकर चल देते हैं। लेकिन अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका की रोशनी में अगर हम सुबह उठकर आँखें मल लें, पहले आँखों का मसाज कर लें हल्का सा, तो पूरा जिस्म, उसके सारे बटन ऑन हो जाते हैं। अब आपको सारा दिन कोई नुकसान जिस्मानी तौर पर नहीं होगा। आज हम एक और हदीस मुबारका पेश कर रहे हैं, और ये अबू नोएम की हदीस मुबारका है, जिसमें फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यह मफ़हूम है कि जब हमाम में नहाकर बाहर आओ तो पाँव पर ठंडा पानी बहा लो, और ठंडा पानी बहाने से सदा से महफूज रहोगे। इस हदीस मुबारका को हम एक बार फिर पढ़ते हैं कि फरमाया तबीब आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब हमाम से या गुस्ल खाने से नहा कर बाहर आओ तो पाँव पर ठंडा पानी बहाना सदा से महफूज रखता है। ये अक्सर देखा गया है कि सुबह हम गुस्ल करते हैं, और ऑफिस वगैरह जाने के लिए, स्कूल जाने के लिए, या अपने दफातर या दीगर, तो या हम किसी वक्त भी गुस्ल करें, हम इस वक्त गुस्ल खाने में जैसे हम अक्सर ये है कि हम तौलिया वगैरह साफ़ करते हैं, तौलिए से हम कपड़े पहन लेते हैं। अब कपड़े पहनकर जब बाहर हम आए हैं तो कहीं आकर ऐसी जगह जहां पानी बहाया जा सके, तो अगर हमने फ़र्ज़ कीजिए कि गर्म पानी से गुस्ल किया, जैसे कि आजकल सर्दियां हैं, हमने गुस्ल किया है गर्म पानी से, हम बाहर आए तो आम पानी वो तकरीबन ठंडा है, हम अपने दोनों पाँव पर, पहले सीधे पाँव पर बहा लीजिए टखनों तक, और फिर बायां पाँव उस पर पानी बहा लीजिए टखनों तक। अब इसके फ़वाइद क्या हैं कि इंशाअल्लाह सदा से हम सदा से मुराद क्या है, अरबी का लफ्ज़ सदा, इसकी डॉक्टर खालिद गज़नवी ने तशरीह की है कि इससे मुराद सर का दर्द भी है, और सर्दियों में होने वाली एलर्जी जैसे कि नज़ला, ज़ुकाम और वायरल एलर्जीज़, इन तमाम के ख़िलाफ़ क़ुव्वत मुदाफ़ियत जिस्म में बेदार हो जाती है। जैसे हम गुस्ल खाने से बाहर आए, पाँव पर ठंडा पानी बहाया, हमारे जिस्म की वो क़ुव्वत मुदाफ़ियत जो सर्दियों में हमें दरकार है, वो इंतहा की ताकतवर हो जाती है। और सर दर्द भी होता है आमतौर पर, अगर नज़ला ज़ुकाम हो उसके नतीजे में सर दर्द हो सकता है। इसी तरह ख़ुद नज़ला, ज़ुकाम, कोल्ड, फ्लू वगैरह, खांसी, ये ऐसे आम अमराज हैं जो सर्दियों में बहुत ज़्यादा लाहक होते हैं। तो इस एक अमल से इंशाअल्लाह हम इन तमाम एलर्जीज से महफूज रहेंगे। एक और दूसरी बात, अक्सर कोल्ड और फ्लू वायरस से हुआ करता है, तो इससे एक और बात सामने आई, जिन हजरात ने इस पर तहकीक की, उन्होंने ये बताया कि जिस्म के ऊपर के हिस्से में भी वो क़ुव्वत बेदार हो जाती है जो ऐसे वायरस को बेअसर कर देती है। यानी वायरस आया ज़रूर, लेकिन वो बेअसर हो गया। तो इसलिए ये हदीस मुबारका, इस पर इंशाअल्लाह ताला हम अमल करेंगे कि जब भी हम गुस्ल खाने में नहा कर बाहर आएंगे तो हम अपने पाँव पर ठंडा पानी बहाएंगे, और इस नियत करेंगे कि चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है
اس لیے ہم اس پر عمل کر رہے ہیں، سارے دینی فوائد، تمام سائنسی فوائد وہ خود بخود حاصل ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، کل ہم انشاءاللہ ایک اور حدیث مبارکہ کہ جب صبح سو کر اٹھو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے ناک میں پانی ڈال کر اس کو زور سے چھینک دیا کرو۔ اب ہم کل کے شو میں اس بات پر بات کریں گے، حدیث مبارکہ کے حوالے سے اس کے فوائد کیا کیا ہیں۔ علماء کرام نے اس کے فوائد بیان کیے ہیں، سائنسدانوں نے اس کے فوائد بیان کیے ہیں۔ تو صبح سویرے کا یہ عمل ہمیں کن امراض سے سارا دن بچائے رکھے گا، کل انشاءاللہ ہم شام اس پر گفتگو کریں گے حدیث صحت میں۔ اپنے میزبان ڈاکٹر ناظر حسین کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔